तो दोस्तों ये रही अपनी न्यू कार, जो कि लुक्स तो भाई इसके जोरदार है ही। ओ भाई, ये देखो मस्त लग रही है कि नहीं। कस्टमाइज भी अपन करेंगे, मॉडिफाइड थोड़ी अपने हिसाब से, बाकी है तो जोरदार। इस है कौन सी लेकिन, तो इसका नाम अपन रख देते हैं सेवर्ले या सुपरा, नहीं सुपरा, सेवर्ले इसका नाम है अपना, सेवर्ले आज से। और थोड़ा इसको अपन देखते हैं कौन सा कलर बेस्ट है। पिंक तो नहीं यार, मेरे को इतना पसंद नहीं। अभी तो इसको मैट में ही रखते हैं, ठीक है। एलॉय व्हील्स, ये ख़तरनाक लग रहे हैं। बाकी तो ये तो सिंपल, ये मस्त लग रहा है, ठीक है। कलर इनका रेड, जस्ट ऑरेंज, और ये भी ठीक है। ओके, अब देखते हैं ओवरऑल लुक जो इसका निकल के आ रहा है, जो कि बहुत ही मस्त है। बाकी कलर वलर और चेंज कर सकते हैं। जल्दी से इसको ड्राइव करते हैं। भाई इसकी आवाज़ सुनो, आवाज़ क्या मस्त है यार, जोरदार कार है सेवाले। वैसे तो सुपरा नाम देना चाहिए था इसको। ट्रैक्शन ऑफ करने के बाद
दोस्तों आज की वीडियो में बहुत धमाल हो गया। अब आगे के इसकी जो धमाकेदार वीडियोस हैं, बाकी के जो स्टंट है, अपने बाकी के जो स्टंट है इस सुपर अपर सेवरलेट तो नहीं, पर अपन इसको अब सुपरा ही बोलेंगे क्योंकि भाई इसकी पावर तो देख ली है अपन ने, जोरदार है पावर और कार भी मस्त है, तो इसको सुपरा ही नाम देंगे अपन। तो बाकी के जो धमाकेदार वीडियोस हैं जितने भी इसके स्टंट है वो सारे नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे अपन। आज के लिए इतना काफ़ी है। चलो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।